नंबर 1, अगर आपको कोई भी जरूरी काम करने से पहले एंजाइटी होती है दोस्तों, तो उसके लिए आपको अपने हेयर्स को 5 मिनट के लिए कॉम्ब करना है। ये आपको एंजाइटी से निपटने के लिए काफी ज्यादा मदद करेगा दोस्तों। जैसा कि आप लोग वीडियो में देख ही सकते हैं, कॉम्ब करते ही ये लड़की काफी ज्यादा बेटर फील कर रही है। नंबर 2, अगर आपको भी कफ की काफी ज्यादा समस्या होती है दोस्तों, तो उससे छुटकारा पाने के लिए रात को सोते समय कुछ इस प्रकार से अपने चेस्ट पर हनी और फ्लोर को लगा लेना है। हनी और फ्लोर को लगाने के बाद उसे पॉलीथीन से कवर कर देना है। अब इसे पूरी रात के लिए छोड़ देना है। दोस्तों, इस हैक को अपनाने से आपकी कफ वाली समस्या आसानी से दूर हो जाएगी। और जैसा कि आप लोग वीडियो में देख ही सकते हैं, इस हैक को आपको कैसे करना है। और नंबर 3 देखने से पहले इंडिया वाले इस चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। अगर आप भी बीच पर एंजॉय करने के लिए गए हैं दोस्तों, इन गर्म रेत की वजह से आपके पैर जल जाते हैं, तो उससे छुटकारा पाने के लिए कुछ इस प्रकार की एक रबड़ की चप्पल को पहन लेना है दोस्तों। इससे आपके पैर बिल्कुल भी नहीं जलेंगे।